अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते हमारे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। इंशाअल्लाह आप सभी लोग अल्लाह के फजलो करम से बखैरियत होंगे। आज आप लोगों के दरमियान बिल्कुल नई डिश कोरियन चिली गार्लिक पोटैटो बटन्स की रेसिपी के साथ हाजिर हैं। इस तरह के फूड तो बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं, तो इस नई डिश को आप भी बनाकर देखिएगा। इंशाअल्लाह आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। बहुत ही कम सामान और बहुत ही कम टाइम में ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही अच्छा आपके बच्चों को इंशाल्लाह लगेगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने 3 मीडियम साइज़ के आलूओं को उबाल लिया है। आलूओं को बिल्कुल ठंडा कर लिया है। अब इसको हम मैशर की मदद से मैश कर दे रहे हैं। बिल्कुल बारीक मैश कीजिएगा, मोटा मैश मत कीजिएगा। और इसको आप ग्रेड भी कर सकते हैं, जैसे भी आपसे बने उस तरह से आप कर लीजिएगा। अच्छी तरीके से मैश कर लिया है इसको। और अब इसमें 4 बड़ा चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डाल दे रहे हैं। कॉर्नफ्लोर ना रहे तो आप इसमें अरारोट भी डाल सकते हैं। इसको बहुत अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। अच्छा सा मिक्स कर लीजिएगा। बहुत अच्छा सा नाश्ता ये बनकर तैयार होगा। बहुत अच्छा सा इसको हमने मिक्स कर लिया है। और अब इसके बटन बनाएंगे, तो हाथों में हल्का सा तेल लगा ले रहे हैं जिससे ये चिपके ना, और इस तरह से रोल कर लेंगे और इसको कट करेंगे। तो पूरी से थोड़ा सा छोटा पेड़ा कट कीजिएगा। देखिए इतना बड़ा पेड़ा कट कर लीजिएगा, पूरी से थोड़ा सा छोटा रहे। और इसको एक लोई का शेप दे देंगे। इस तरह से सारे को काट लीजिएगा। अब एक एक लोई को इस तरह से हथेली पर लीजिएगा और किसी बॉटल से इसको दबा दीजिएगा। तो ये देखिए बटन के शेप में आ जा रहा है। बहुत ही आसानी से बन जा रहा है ये। इसी तरह से सारे को बना लीजिएगा। और एक बर्तन में पानी को उबलने के लिए रख दीजिएगा। पानी अच्छी तरीके से जब उबलने लगे तो उसमें एक एक बटन को इसमें डालती जाइएगा। ये 2-3 मिनट में ये तैर कर ऊपर आ जाएंगे। देखिए ये सारे ऊपर आ गए हैं तैरते हुए। इसका मतलब है कि ये पूरी तरीके से पक चुके हैं। तो इनको हम निकालेंगे तो ऐसे नहीं निकालेंगे, बिल्कुल ठंडे पानी में इसको डालेंगे। इसमें बर्फ़ है, अब बर्फ़ वाला पानी नहीं रहे तो भी बहुत बिल्कुल ठंडा सा पानी रहे उसमें डाल दीजिएगा 2-3 मिनट के लिए। तो इसकी कुकिंग बंद हो जाएगी। सारे बटन को इस तरह से एक एक करते हुए उसमें डाल दीजिएगा। 2-3 मिनट के लिए डाल दीजिएगा। देखिए ये नीचे जाकर बैठ गए हैं, इसका मतलब है कि ये पूरी तरीके से अच्छे से पक चुके हैं। इनको एक प्लेट में निकाल लीजिएगा। हमने एक एक करके सभी को प्लेट में निकाल लिया है। अब ये हमारे चिली गार्लिक पोटैटो बटन्स बनकर तैयार हो गए हैं। तो इसके लिए अब अभी हमें एक सॉस बनाना है। तो सॉस बनाने के लिए हम एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन लेंगे। पत्ते वाली प्याज थोड़ी सी काट कर डाल दीजिएगा, 1 बड़ा चम्मच के बराबर। थोड़े से सफ़ेद तिल और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा। 1 बड़ा चम्मच सोया सॉस डालेंगे। और 2 बड़ा चम्मच तेल को गर्म करके अच्छा सा डाल दीजिएगा। देखिए तेल डालने के बाद ये देखिए अच्छा सा पकने लगा है। इसी तरह से गर्म कीजिएगा। सबको मिला देंगे तो ये सॉस बनकर तैयार हो गया है। अब सारे बटन्स को इसमें शामिल कर देंगे और ऊपर नीचे करते हुए सॉस में बिल्कुल कोट कर देंगे। अब ये हमारा चिली गार्लिक पोटैटो बटन्स बनकर तैयार हैं। आप सब लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको हम थोड़े से प्याज के पत्तों और सफ़ेद तिल से गार्निश कर देंगे। और हमारे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, रेसिपी पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आप लोगों ने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे वीडियो को देखा, उसके लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। तब तक के लिए आप सभी लोगों से अल्लाह हाफिज़।